हेलो फ्रेंड्स, मैं आपको आज बताना चाहूँगी 6 फैक्ट अबाउट एनिमल। नंबर 1, अटलांटिक में पाए जाने वाली ब्लू व्हेल दुनिया का सबसे बड़ा जीव होता है, जिसका वजन 4000 पाउंड तक होता है और लंबाई 98 फीट तक होती है। नंबर 2, ग्रीन एनाकोंडा सांपों की प्रजाति में पाए जाने वाला सबसे बड़ा सांप होता है। नंबर 3, समुद्री घोड़ा एक ऐसा जीव है जो नर होते हुए भी बच्चे पैदा कर सकता है। नंबर 4, पैराग्रीन फैल्कॉन सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी है, जिसके स्पीड 83 मीटर पर सेकेंड होती है। नंबर 5, दरियाई घोड़ा एक ऐसा जीव है जिसका गुलाबी कलर का पसीना आता है। नंबर 6, चींटी एक ऐसी जीव है जो एक बार सोने के बाद कभी नहीं उठती। ऐसी ही फैक्टफुल वीडियोस के लिए शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक। मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक यू सो मच।